गले के पीछे नज़ला गिरना, बार बार खांसी का आना या गला खुश्क होना, सर्दियों में ये अलामात बहुत कॉमन होती हैं। आज हम आपको एक ज़बरदस्त सी स्मूदी की रेसिपी बताने वाली हूँ, जिससे ना सिर्फ पीछे की तरफ नज़ला गिरना बंद हो जाएगा, बल्कि आपको खुश्कपन से भी निजात मिल जाएगी। जो गला बार बार खुश्क होता है, नाक खुश्क होती है, ये स्मूदी पीने के बाद आपको उस खुश्कपन से और नज़ला पीछे गिरने की प्रॉब्लम से निजात मिल जाएगी। वैसे तो कॉमनली कहा जाता है कि जब नज़ला और खांसी हो रही हो तो केले का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, जबकि एलोपैथिक मेडिसिन में या जितना हमने पढ़ा है उसमें पोटेशियम बहुत अच्छी क्वांटिटी में होता है और पोटेशियम नज़ले का पानी बनने से रोकता है। तो जितनी अच्छी पोटेशियम केले में मौजूद होती है, सर्दियों में आम क्योंकि मौजूद नहीं होता, दस्तयाब नहीं होता, तो आम में भी उतनी ही पोटेशियम मौजूद होती है। तो इसका फ़ायदा उठाइए। बहुत आसान सी रेसिपी है। एक हमने केला लेना है, 1 गिलास दूध के साथ उसको ब्लेंड करना है। फिर मैं इसमें शामिल करूंगी क्रश की हुई 1 चम्मच जिंजर, 1 चम्मच शहद और पिंच ऑफ मुलेठी। और फिर हम इसमें शामिल करेंगे 1 गिलास दूध। ये बच्चों और बड़ों दोनों के लिए बेहतरीन है। बच्चों को तो कॉमनली खांसी की शिकायत हो जाती है, ज़रा सी हवा अगर उनको लग जाए तो बार बार खांसने का मसला उनके साथ रहता है। इसका जायका भी बहुत अच्छा होता है, बच्चों के लिए बेहतरीन है, बड़े भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पीने में भी बहुत टेस्टी होती है। तो आप नाश्ता करने के बाद इसे किसी भी टाइम पे इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको बनाइए, इस्तेमाल कीजिए और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा इससे आपको कितना फ़ायदा हुआ। टिल नेक्स्ट वीडियो, थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।